Hello students, how are you all? I hope you all are fit, fine and healthy. Today we will learn about sound blends L. When two consonants are together, they make a special sound like we have B and L. When B and L are together, they make bl, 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 black, bl, block, bl, blanket. And when C and L are together, they make special sound cl, क्ल क्लिप क्ल क्लैप क्ल क्लोक। ऐसे ही एफ और एल जब साथ होते हैं तो वो कौन सी साउंड बनाते हैं, उनसे को मिलकर साउंड बनती है फ्ल, फ्ल फ्लैग, फ्ल फ्लाई, फ्ल फ्लावर। ऐसे ही जब जी और एल साथ होते हैं तो वो कौन सी साउंड बनाते हैं, वो बनाते हैं ग्ल, ग्ल ग्लास, ग्ल ग्लिटर, ग्ल ग्लैड। ऐसे ही जब पी और एल साथ होते हैं तो क्या बनाते हैं, प्ल, प्ल प्लम, प्ल प्लग, प्ल प्लॉट। ऐसे ही एस और एल जब साथ होते हैं वो कौन सी साउंड बनाते हैं, वो बनाते हैं स्ल, स्ल स्लीप, स्ल स्लैब एंड स्ल स्लीप। ब्ल, क्ल, फ्ल, ग्ल, प्ल, स्ल। तो आप सभी को इन साउंड्स के बारे में अच्छे से लर्न करना है और रीड करना है। थैंक यू।